for Vidya and all the backup dancers, ladies and gentlemen. अच्छा अब अगर मैं यहाँ भी बता दो ना ऐसा खुशफुसा रही हैं आप उनके कान में तो ये भी बता दूँ तुम्हें अब ना वाइन बार खुल जाएगा So, in any case, अगर मैं आपकी जगह होता तो जो छोटी बिजलरी की बोतलें हैं ना मैं उनको पकड़ लेता अगर भरी हुई है तो उसको खाली कर देता अपनी जेब में डाल लेता क्योंकि अगले 30 मिनट तक वाइन बार अब खुला है ने काम लगता है ना जब खत्म होने को ऐसे डाल के रख देने का अंदर क्या अरे अरे इतना हंसने का क्या उसमें सो लेडीज एंड जेंटलमैन बेसिकली 30 मिनट द बार इज ओपन जा सकते सब टीटोटलर है अरे पैसा बच गया हेलो जो भी है इवेंट्स में एंड शो आगे बढ़ने से 5 मिनट पहले बार बंद हो जाएगा तो जेंटली भी यू नो जब किसी से बात करते हैं तो इश्यूज को बहुत अच्छी तरह समझने लगते हैं रिलेशनशिप्स को कभी किसी दोस्त से आपने बात किया तो यू बिगिन टू अंडरस्टैंड योर रिलेशनशिप बेटर यू बिगिन टू अंडरस्टैंड योर सेल्फ बेटर सो आई सेड व्हाट बेटर वे To make people just think, we are not saying हम दुनिया बदलने आए हैं, हम कह रहे धुन बदल के तो देखो। Thought that was absolutely fantastic and because that's my mantra main kisi se kehna nahi chahti ki nahi nahi aapko aisa sochna chahiye vagera vagera but I like to think and I like to make people think wow. and I like it when people make me think desh bhar ke logon se baat karne ka mauka milta so I just thought in big FM guys what a reach to main bahut greedy hu फिल्मों से तो प्यार बहुत मिला है सब जगह से पर 59 स्टेशन है इनके देश भर में तो लाल मिर्च में आके चूंकि आपने मुद्दे समझने की बात की या अपने आप को समझने की बात की या रिलेशनशिप्स को समझने की बात की जाहिर है मुझे ऐसा लग रहा है कि आप कुछ ऐसे मुद्दों के बारे में बात करने वाली हैं जो हम आमतौर पर करने से हिचकिचाते हैं इवन वन ऑन वन लेवल या एब्सोल्युटली ओके तो उसको लेकर एक सवाल मेरा यह है कि सोसाइटी को लेकर फॉर एग्जांपल अब एक सेट किया हुआ ब्यूटी स्टैंडर्ड है सोसाइटी का ठीक है और हम ये बहुत रेगुलरली देखते हैं कि हमारी सोसाइटी में जो यंग गर्ल्स हैं उन पर प्रेशर कमाल का होता है टू बी द परफेक्ट शेप द परफेक्ट साइज यू जस्ट लुक जस्ट Like they should be looking. Yeah. इस पर आपका व्यू क्या है? How can we tackle this? ब्रजेश मैंने ये खुद जिंदगी भर एक्सपीरियंस किया है आप जजमेंट ऑफ द बॉडी कह सकते हैं या बॉडी शेमिंग कह सकते हैं बिकॉज आई एम नॉट द परफेक्ट बॉडी टाइप दैट हीरोइंस नॉर्मली आर ग्रोइंग अप आई वॉज नॉट इवन द परफेक्ट बॉडी टाइप दैट बॉयज वुड फॉल फॉर सो यू नो आई ऑलवेज फेल्ट कि मैं अपने आप से खुश थी पर लोग मुझे दे वर मेकिंग मी फील Maybe not consciously, but they were making me feel lesser than myself in my body. And ye jaddojahed jo hai zindagi bhar chala hai. So I think now jaake I'm very comfortable in my body. I have never thought ki main kabhi rap karungi. Mujhe nahi pata maine acha kiya kya kiya. But I think it's so. Thank you. I just think it was so great to try something new. You know. And which is and previously what would have stopped me is I would have felt ki yaar nahin main perfect nahin hu vagera vagera. So I think I have come a long way in understanding this. But I see girls, teenagers, women falling prey to this 370 days out of 365 days a year. So you know I think it's a big issue. It affects our self-confidence. In more ways than we can even understand. So you know, just to be able to say, you know, I don't know why I don't think I should not wear sleeveless because I've got fat arms. You know, things like that. We just want to have conversations with people, let them say what they feel like, and that I think will be very freeing for all of us, for them, for me, because I think we are beyond the body, but we are only. Seeing ourselves in terms of the body. Oh, क्या बात है, क्या बात है? Absolutely. So I really think that that's one of the issues. But you know, इसमें
body shaming hai. There are other issues also that we're going to be talking about. Many other, like child sexual abuse. Wow. Adoption. Then there are some fun topics like romance between parents. Why is it that, you know, we expect ki romance sirf youngsters ke beech ho sakta hai? Kya baat hai? Why not? You know, why is it so difficult for us to accept that hamare parents ke beech na sirf romance bahut aur kuch hota hai? Agar nahi ho raha hota to shayad hum yahan nahi hote. You know? Meri maa nahi, nahi. Meri maa ne to kabhi. Meri papa. You know, so there are lots of fun topics also that we're going to talk about. Of course, breaking the glass ceiling, looking at the other side, you know, imagining that there is no ceiling for any of us. Ye show main ek din nahi miss karunga yaar. This is going to be an Badara, astounding show. Achha, listen, we'll call him every day. Huh? Okay, bye, see you. नहीं नहीं बट बेसिकली क्या है क्योंकि मैं मॉर्निंग जॉक हूँ ब्रेकफास्ट शो करता हूँ 92.7 बिग एफएम मुंबई पर तो मैं ऑब्वियसली आई विल कैरी ऑन अ लिटिल बिट ऑफ योर शो इनटू माय शो एंड आई थिंक कि धुन बदल के देखना ना आई थिंक दैट इट नीड्स टू बी अ प्रोसेस एज मच ऑफ अ प्रोसेस एज इट कैन बी तो चूंकि आपने कहा कि और बहुत सारे फन टॉपिक्स भी होंगे और आपने कहा कि बॉस मैं यार बेफायर पैटर्न्स तो मैं स्लीवलेस नहीं पहन सकती ऐसा बहुत लोग सोचते हैं तो जैसे सोशल मीडिया को ले लेते हैं अब सोशल मीडिया पे बॉस एक परफेक्ट लाइफ कि ओह मी इन बाली ओह लुक एट माय बाली है ना या कि मेरे पापा की ऑडी या फिर फ्रेंड्स चाय पी लो ये सब ना कि एक परफेक्ट लाइफ अपनी दुनिया के सामने प्रस्तुत करना एक चलन बन चुका है डू यू थिंक दैट इट अफेक्ट्स आवर रियल लाइफ्स मोस्ट डेफिनेटली आई थिंक वी ऑल स्टार्टेड पॉस्चरिंग यू नो कि अच्छा मैं खुद करती हूँ यू नो यार डांस करने से पहले फोटो ले लो उसके बाद बाल बिखर जाएंगे क्यों डांस करते हुए क्यों नहीं फोटो डाल सकते यार यू नो अगर डालना ही है ऑफकोर्स वी वॉन्ट टू शेयर विथ आवर फ्रेंड्स विथ सम people who are not friends in my case you know and in your case also with people who show us so much love absolutely with, you know but I think it's become very unrealistic so it's also funny at one level and at the I think bahut control freaks bante ja rahe hain hum sab you know holidays zyada tar mujhe lagta hai मैं गोवा में थी एक बहुत खूबसूरत जगह है गोवा में थलासा वहां सनसेट बहुत खूबसूरत होती है तो मैं बैठ के मजा ले रही थी और सब ने मेरा व्यू ब्लॉक कर दिया बिकॉज सब और वो छोटा वाला सन को यू नो एंड व्हेन दे होल्डिंग द सन एंड ऑल एंड आई जस्ट वांट टू से गेट आउट तो बेसिकली आई थिंक वी आर नॉट लिविंग लाइफ एनीमोर क्या बात है यू नो एंड Which is why I think all these conversations will really help. Of course, we will use social media to promote this show. There's no doubt about that. But that is allowed, right? अच्छा आप में से मैं एक सवाल इन सब के लिए आप में से कितनों ने चीज प्लेटर की फोटो खींची थी यार हैं बट अच्छा नहीं खींची थी आपने अरे इंस्टाग्राम पगला गए हो यार हैशटैग फूड पॉन क्या बात सब सब कहते हैं ना चीज प्लेटर हाँ हैशटैग चीज प्लेटर सिन फ्री चीज प्लेटर ऐसा कुछ सुमित डजंट मैटर व्हाट दे से टू यू